नमस्ते दोस्तों, आज हम जानेंगे कि छींकते क्यों हैं। जब हमारी नाक में धूल, पॉलन ग्रेन या इरिटेंट्स जाते हैं तो हमारी नाक की सेंसरी नर्व इरिटेट हो जाती है। ये इरिटेशन सिग्नल भेजती है हमारे ब्रेन को, जो एक रिफ्लेक्स ट्रिगर करता है। इस रिफ्लेक्स में हमारे डायाफ्राम लंग्स मिलकर एक ज़बरदस्त कॉन्ट्रैक्शन क्रिएट करते हैं। ये कॉन्ट्रैक्शन हवा को बाहर निकालता है ताकि इरिटेंट्स को बाहर निकाल दिया जाए, और छींकने की स्पीड लगभग 100 माइल पर सेकेंड हो सकता है। इरिटेंट्स जैसे डस्ट पार्टिकल, पॉलन ग्रेन या कभी कभी मिर्ची भी बन सकता है। इस तरह छींकना हमारे शरीर का डिफेंस मैकेनिज्म है। ऐसे ही और इंटरेस्टिंग फैक्ट के लिए सब्सक्राइब करें एवरीडे साइंस को। धन्यवाद।